एवरीवन, इसमें फातिह अहमद। तो गाइस आज मैं यूट्यूब पर जो है वो फर्स्ट डे है, तो उम्मीद करूँगा आपको मेरा आज को बहुत मज़े का लगे, बहुत अच्छा लगे। तो इसी के साथ ही ये कुछ, तो आज मैं आपको दिखाऊंगा अपने बर्ड्स जो हमने घर रखे हैं। तो लेट्स गो। सबसे पहले ये जो है पिंजरा, इतना नहीं है वो दिखाता हूँ। कुछ गाइस ये पिंजरा है, इसके अंदर मैं जाकर दिखाता हूँ कि क्या है। तो गाइस ये हमने कुछ रखे हुए हैं बर्ड्स। ये कुछ हमारे बर्ड्स हैं जो अभी उड़ रहे हैं, और ये डायमंड पैरेट। तो चलते हैं बाइट, उनके इनको लगता मुझे बहुत डर लग रहा है। अब अगर छत पर आई हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ अपने जो यहाँ पे पौधे रखे हुए हैं, और इंट्रोडक्शन करता हूँ यहाँ से। कुछ गाइस ये पौधे से सब चलते हैं अपनी दूसरी छत पर, कि वहाँ पर हमने रखी हैं मुर्गियाँ रखी हुई हैं, दिखाते हैं आपको। तो गाइस दूसरी छत पर मैं आ चुका था, और मैं दिखाता हूँ जो हमने यहाँ पिंजरे बनाए हुए हैं। एक ये पिंजरे और एक ये पिंजरे। यहाँ तक एक मुर्गा नजर आ ही रहा होगा, आप दिखाते हैं। ये वाले एक ये मुर्गा है, और ये दो मुर्गियाँ, और दूसरे पिंजरे में भी बहुत प्यारे हैं। तो गाइस कुछ इधर ये रखे हुए हैं, बहुत प्यारे हैं मुझे पता है, फिर भी देख लें। तो गाइस आज हैप्पी फ्राइडे और हैप्पी बर्थडे, और मैं वो दिखाता हूँ बाकी सारा यहाँ आसपास जो है। कुछ ये सीन है यहाँ का, और अब मैं आपको वहाँ से दिखाता हूँ हमारे पौधे कैसे लग रहे हैं। इधर कुछ खास नज़र नहीं आ रहा, तो चलते हैं देखते हैं कि आज का दिन हमारा कैसा गुजरता है। अब तो सुबह के तकरीबन बज रहे हैं 10 साढ़े 10 तकरीबन, इतना ही टाइम है। और उसमें उठा को एक दिन नहाया हूँ, कपड़े पहने हैं, और कुछ सारी हमारी हवेली है जहाँ पर हमने सिर्फ और सिर्फ दरख्त लगाए हैं, अभी और कुछ भी नहीं इधर। तो कुछ ये आज का सीन, और अब देखते हैं दोपहर का क्या खाते हैं, क्या बना है, और बस देखते हैं। तो व्लॉग तो मुझे तो यहाँ चलिए इजाज़त, तो मैं व्लॉग को यहाँ लिखा था फुल स्टॉप। तो चलते हैं।